एक गांव में एक किसान के आम के पेड़ थे, लेकिन हर दिन तोतों का झुंड आकर उसके आम खा जाता था। परेशान होकर किसान ने पेड़ के नीचे जाल लगा दिया। अगली सुबह एक छोटा सा तोता जाल में फंस गया। डरकर उसने कहा, किसान भाई मुझे माफ कर दो, अब कभी गलती नहीं करूंगा। किसान का दिल पिघल गया और उसने तोते को छोड़ते हुए कहा, वादा करो कि अब मेरे आम नहीं खाओगे। तोते ने वादा किया और उड़ गया। अगले दिन से कोई तोता पेड़ के पास नहीं आया। किसान खुश होकर बोला, दया का फल हमेशा मीठा होता है।